नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको होम थिएटर के बारे में बताएंगे। हमारे पास एक होम थिएटर लेके आए हैं कस्टमर, जिनका कि ये इनका जो वॉल्यूम है ये ख़राब है। इसमें कभी आवाज़ रुक जाती है और कभी आती है, और ये पूरा इन्होंने हिला के तोड़ रखा है और इसका बेस और वॉल्यूम सारे ख़राब हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि होम थिएटर के आप वॉल्यूम कैसे चेंज करते हैं, जिससे कि आपका अगर आवाज़ नहीं आ रही हो या बेस यानी धमक रुक के आ रही हो तो बेस का वॉल्यूम कैसे चेंज करते हैं, और मेन वॉल्यूम जिससे आवाज़ अटक जाती है और उसको कैसे चेंज करते हैं। ठीक है, तो आइए दोस्तों, आज हम अपनी वीडियो देखते हैं, जिससे आपको हम जानकारी देंगे कि होम थिएटर में अगर आपका धमक की आवाज़ रुक जाए तो उसका बेस का वॉल्यूम ख़राब होता है, और अगर मेन की आवाज़ पर ज़्यादा करने पर खड़ा है या लास्ट होने पर बंद हो जाए, बीच में रुक के आवाज़ आए, तो ये वॉल्यूम की हर भारतीय शहरी पर जोर दिया है, इसमें दिखाया गया है। तो आइए दोस्तों, अब हम इसका होम थिएटर का वॉल्यूम बदलना बताते हैं आपको। आइए आगे की वीडियो हम जारी रखते हैं। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम इसका होम थिएटर का मेन की तार जो लगा रखी है हमने वो हटाते हैं, और फिर हम इसको आगे चेक करेंगे। इसकी हमने पावर सप्लाई की तार ये हटा दी है, और उसके बाद अब हम इसको खोलेंगे। और दोस्तों, ये होम थिएटर को साउंड के वॉल्यूम बदलने के लिए आपको बैक साइड से खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये है इसका बैक साइड, ये बैक साइड है। बैक साइड जहाँ पे तारें लगती हैं छोटे स्पीकर की, इनको खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती। पीछे का हिस्सा ये आपका जो वॉल्यूम है यह आपके इधर के आगे के हिस्से से ही आपका बदल जाता है। ये आगे का हिस्सा इस प्रकार खुलता है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो आइए दोस्तों, आगे देखते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। तो आप देखिए, हम इसको खोलने जा रहे हैं। सबसे पहले हम यहाँ से ये स्पीकर हटाते हैं इनके छोटे, और इसको खोलते हैं। इसको ये आगे से ऐसे ढक्कन खुल जाएगा प्रॉपर दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और ये इसके बाद ये देखिए, ये 3 वॉल्यूम है इसके। ठीक है, ये बीच वाला आपका मेन वॉल्यूम है जो कि पूरा प्रॉपर हिल रहा है, ख़राब हो गया है। और उसके बाद ये बेस का वॉल्यूम है दोस्तों। ये बेस के वॉल्यूम में भी धमक, जिसकी वजह से ये आपका धमक का स्पीकर है, ये अटक जाता है। और इसको चेक करने के लिए क्या करते हैं कि अगर आपको चेक करना हो कि बेस का वॉल्यूम ख़राब है कि नहीं है, तो आप इसके वॉल्यूम के दोनों पिनों को टच कर देंगे। टच करने से अगर धमक प्रॉपर आती है डायरेक्ट होके, तो ये वॉल्यूम ख़राब है आपका। ठीक है, इसी तरीके से मेन वॉल्यूम में अगर आवाज़ आती है और चली जाती है, तो इसकी बीच की और साइड की दोनों पिनों को शॉर्ट करके पता कर लेते हैं। उनको शॉर्ट करने से आवाज़ फुल हो जाती है, तो आपका मेन वॉल्यूम ख़राब है। और अगर आवाज़ आपकी अटक के आती है और कभी कभी रुक जाती है, ठोकने पर आ जाती है, तो भी मेन वॉल्यूम आपका ख़राब निकलता है। तो आइए दोस्तों, अब हम इस वॉल्यूम को खोल के बदलते हैं और आपको दिखाते हैं। सबसे पहले हम इसकी ये नोबे निकालते हैं। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद हम ये दोनों नोबे निकालते हैं और हम इस वॉल्यूम को खोलेंगे। खोलने के लिए दोस्तों हम इसमें ना प्लास का उपयोग करेंगे आपका, और इसको खोलेंगे प्रॉपर। ये देखिए दोस्तों, अब हम ये वॉल्यूम खोल रहे हैं। ये हमारा वॉल्यूम खुल चुका है। ये आपका वॉल्यूम खुल गया है, और इसको वॉल्यूम खोल के इसका नट संभाल कर रख लेते हैं, क्योंकि हमें बाद में भी लगाना है। उसके बाद हम ये बेस का वॉल्यूम भी इसका खोल देते हैं, क्योंकि इसका बेस का भी वॉल्यूम ख़राब है ना दोस्तों, तो हम इसका बेस का भी वॉल्यूम खोल देते हैं। ऐसे करके हमने दोनों वॉल्यूम के नट खोल दिए हैं, और इसके बाद ये दोनों अलग कर दिए हैं। ये देखिए दोस्तों, ये इसका मेन वॉल्यूम है और ये इसका बेस का वॉल्यूम है। बेस के वॉल्यूम में आपकी 3 तारें लगी हुई हैं, मेन वॉल्यूम में आपकी 6 तारें लगी हुई हैं। तो सबसे पहले हम इसका बेस का वॉल्यूम बदलते हैं। तो बेस के वॉल्यूम को बदलने के लिए दोस्तों हम इसमें नया वॉल्यूम लेते हैं। ठीक है, और उसके बाद इसमें सोल्डिंग करते हैं। नए वॉल्यूम में शोल्डर लेके हम इसको पहले शोल्डर मारेंगे। देखो दोस्तों, इसको हम वॉल्यूम को ऐसे थोड़ा रीशोल्ड कर लेते हैं, जिससे हमें टाँका लगाने में आसानी हो जाती है। और फिर हम इसको नए वॉल्यूम को यहाँ पे बेस वाले को यहाँ कस लेते हैं। इसको हम इस पे लगा के और यहाँ कस लेते हैं।
जैसे हमने इसके नट बोल्ट पत्ती निकाली थी वैसे ही हम इसको कस लेंगे दोस्तों। कसने के बाद इसको प्लास से हम प्रॉपर टाइट कर लेंगे जिससे कि ये लूज ना रहे, क्योंकि लूज रहेगा दोस्तों तो फिर ये घूम जाएगा, घूम के फिर इसकी तारें टूट जाएंगी तो दिक्कत हो जाएगी साथ में। ठीक है दोस्तों, ये देखिए ऐसे हो गया आपका। और इसके बाद ये नॉब हम इसमें लगा देते हैं। ये आपके प्रॉपर नॉब लग गई है। अब हम इसे सोल्डिंग आयरन से इसे कनेक्शन करते हैं दोस्तों। देखिए हम कनेक्शन कैसे करते हैं इसके। ये इसकी 3 तारें हैं दोस्तों, सिंपल है। आप भी ऐसे निकाल के और उसमें कनेक्शन कर सकते हैं। इसमें ऑडियो और वीडियो, इसमें जो ऑडियो आती है बेस की, बूफर की, उसे धमाक इसको शोल्डर से निकालते हैं और ऐसे हम इसको कनेक्शन कर देंगे इसके ऊपर दोस्तों। ये आपका प्रॉपर वो हो जाएगा। आइए दोस्तों, अब हम ये मेन बीच वाले वॉल्यूम को भी इसमें सोल्डिंग कर लेते हैं। और सोल्डिंग करने के बाद फिर हम इसको भी प्रॉपर बीच में लगाएंगे। इसमें बीच वाले वॉल्यूम में दोस्तों 6 के 6 पिनों में तारें लगेंगी। इसमें बीच में ऑडियो होती है, साइड में आउटपुट होती है और इसकी किनारे वाली दोनों अर्थिंग होती है दोस्तों। इसे हम मिला देते हैं, ये दोनों तारें ये आपस में मिला देंगे सोल्डिंग से। और मिलाने के बाद अब हम इस वॉल्यूम को भी प्रॉपर अपनी जगह कस लेते हैं जैसे हमने दूसरे वाले वॉल्यूम को कसा था दोस्तों। अब हम इसको ऐसे करके कसने जा रहे हैं। यहाँ से लगा दिया, पीछे से हम इसका अब हम नट लगाएंगे मेन वॉल्यूम को दोस्तों। तो दोनों वॉल्यूम में हमने सोल्ड करके और इसको अब नट लगा रहे हैं। उसके बाद हम इसमें वॉल्यूम में, नए वॉल्यूम में पहले से सोल्डिंग करी जाती है दोस्तों, ताकि इसमें टाका अच्छी तरीके से लग जाए। और फिर वो सोल्ड करके फिर इसको हम कस लेते हैं। फिर उसके ऊपर हम तार के कनेक्शन करेंगे, क्योंकि एक बार अगर उसमें शोल्डर थोड़ा रीसोल्ड हुआ होता है तो वॉल्यूम में टाके अच्छी तरीके से चिपक जाते हैं। नहीं तो दोस्तों क्या होता है कि आप टाके मारोगे और ढंग से बैठेंगे, उसके बाद ये इसका वॉल्यूम का नॉब ऐसे पे लगा देते हैं। और हमने नए वॉल्यूम फिट कर दिए। देखिए दोस्तों ये हिल भी नहीं रहे हैं और बिल्कुल परफेक्ट बैठ गए। अब हम इनमें कनेक्शन करेंगे दोस्तों। आइए अब हम आपको कनेक्शन करना बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम इसमें बेस का कनेक्शन करेंगे। और बेस के कनेक्शन के लिए ये हमने जैसे बहुत सिंपल तरीका है। ये आप जैसे इसको निकालोगे वैसे ही इसमें टाके मार दो और आपका परफेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये हमने पहले साइड की तारें ली हैं आपकी, और ये साइड की तारें तीनों इस पे जाके लगेंगी किनारे पे बेस वाले वॉल्यूम पे। तो आइए हम इसका कनेक्शन करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब हम वॉल्यूम के कनेक्शन कर रहे हैं बेस के। देखिए, और ये बेस के आपके तीनों पिन के कनेक्शन ये हो चुके हैं। ठीक है, और इसके इसी प्रकार हमने इसके वॉल्यूम के भी कनेक्शन सारे आपको कर दिए हैं। अब हम इसको चला के चेक करेंगे हमारा वॉल्यूम जो हमने लगाया इसके कनेक्शन ओके हैं, प्रॉपर ठीक है कि नहीं है। तो आइए अब हम इसको ढक्कन लगा के और हम इसको एक बार चेक करते हैं ये हमारा ठीक है कि नहीं है। तो इसको ऐसे प्रॉपर वापस ढक्कन हम इसको ऐसे लगा देते हैं दोस्तों। और लगाने के बाद हम इसको दोबारा से चेक करेंगे कि आपका ये होम थिएटर ओके हुआ है कि नहीं हुआ है। तो इसका वॉल्यूम की नोब ये लगा देते हैं। हमने कनेक्शन कर दिए हैं प्रॉपर मेन वॉल्यूम के भी और बेस के भी, जिससे इसकी धमक नहीं आ रही थी। और दोनों एकदम ओके हो गया। अब हम इसकी पावर सप्लाई ऑन करेंगे दोस्तों और इसको हम चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो अब हम इसको चेक करते हैं। देखिए दोस्तों ये हमारा होम थिएटर प्रॉपर ठीक हो चुका है और इसका वॉल्यूम भी बड़े फंसी है, काम कर रहा है गाड़ी वाले, और बेस का भी वॉल्यूम पूरा प्रॉपर काम कर रहा है इसका। ठीक है दोस्तों, और ये आप हिल भी नहीं रहा, जो कस्टमर ने तोड़ रखा था इसे, ये आपका प्रॉपर काम कर रहा है। तो इस प्रकार से हम अगर आवाज़ नहीं आए तो ये मेन वॉल्यूम, और अगर धमक नहीं आए तो बेस का वॉल्यूम। ये जो इसका बूफर होता है इसमें धमक होती है, रुक जाती है आवाज़, तो या तो ये बूफर खराब होता है, नहीं तो ये बूफर का बेस का वॉल्यूम देखिए दोस्तों, ये बेस का वॉल्यूम है ये खराब नहीं करता है। और ये अटक अटक की आवाज़ आती है जो पूरी आज हमने आपको धमक का और मेन वॉल्यूम के बारे में बताया कि इसको हम कैसे होम थिएटर में 4.1 में कैसे इसको चेंज करते हैं और कैसे इसको प्रॉपर करते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। और अगर आपको पसंद आए तो शेयर करना, लाइक करना एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। धन्यवाद।
तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो और यह है मेरी शॉप। आशा करता हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो शेयर करना एंड लाइक करना एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। ठीक है दोस्तों, नमस्कार।